हेलो मिस्टर मुजाहिद, प्लीज़ पिक अप द कॉल। मुजाहिद जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस्टर मुजाहिद, प्लीज़ पिक अप द कॉल। मुजाहिद जी, आपके चाहने वाला का कॉल आया है। मुजाहिद जी, कृपया एक नज़र फ़ोन पर दीजिए। हेलो मिस्टर मुजाहिद, आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। मिस्टर मुजाहिद, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आप जल्दी से कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी और बात नहीं हो पाएगी। मुजाहिद जी।